सब्सक्राइब करें विनोद की रसोई चैनल को, बेल आइकन को दबाएं जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो आपके पास फ़ौरन पहुंच जाए। नमस्कार, विनोद की रसोई में आपका स्वागत है। आइए आज हम बनाने जा रहे हैं सूत फेनी का मीठा। सूत फेनी का मीठा ये मैदे का होता है, इसमें देसी घी और मैदे से बनता है। ये हम बाज़ार से रेडीमेड लाए हैं और इसको करवा चौथ पे महिलाएं सरगी के रूप में इसको खाती हैं। आइए देख लेते हैं इसकी बनाने की विधि और इसकी सामग्री। सूत फेनी का मीठा बनाने के लिए सबसे पहले हम 150 ग्राम हमने सूत फेनी लिया हुआ है और 400 ml दूध को भी हम गर्म करेंगे और करीब 60 ग्राम चीनी है। चीनी आप मीठा जैसा खाना पसंद करती हैं, जैसे ज़्यादा तो आप ज़्यादा ले सकती हैं। ये हमने नॉर्मली हमने आपका 60 ग्राम चीनी लिया हुआ है और मेवे हमारा करीब 3 से 4 काजू हैं और बादाम है 4 से 5, इसको हमने बारीक काट लिया और थोड़े पिस्ते। सबसे पहले हम दूध गर्म करेंगे। दूध को गर्म करेंगे और इसको थोड़ा गाढ़ा होने देंगे और बीच में इसको चलाते रहेंगे जिससे दूध हमारा नीचे से लगे नहीं। दूध पकना शुरू हो गया और हम इसमें चीनी भी डाल देंगे, इससे चीनी हमारी घुल जाएगी और इसको 5 से 10 मिनट पका के इसको सर्व करेंगे। ये सूत फेनी बाजार में रेडीमेड मिल जाता है और इसको आप झटपट भी बना सकते हैं। और दूध हमारा बॉयल हो रहा है। अगर आपने हमारा चैनल लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसे लाइक और सब्सक्राइब कर लें। हाँ, ये दूध भी हमारा गर्म हो चुका है। अब दूध को हम निकाल लेंगे। दूध हमारा बॉयल हो चुका है। और एक चीज़ याद रखेंगे कि जब भी इसको हम खाएंगे तो गर्मा गर्म ही खाएंगे, इसको हम भिगो के नहीं रखेंगे, नहीं तो ये बहुत ही ज़्यादा गल जाता है। दूध हमारा बिल्कुल गर्म है। अब हम एक कटोरी में इस तरह दूध निकाल लेंगे। दूध हमें जिसे जितना खाना है उतना ही निकालेंगे और इस तरह कटोरी में निकाल लेंगे और हम इस तरह ये टुकड़े सूत फेनी के डालेंगे और इसको हम झटपट ही, मतलब इसको जरा सा भीगे और फौरन ही खा लें इसको, नहीं तो बहुत ही ज़्यादा सॉगी हो जाता है। और इसको हल्का सा दबा देंगे और इसमें हम थोड़े से कटे हुए मेवे, ये हमने काजू, थोड़े से बादाम और थोड़े से पिस्ते लगा लिए और इसमें थोड़ा सा हम दूध और डाल देंगे। ये दूध बहुत ही जल्दी सोखता है। इस तरह हम सारी प्लेटों में निकाल लेंगे। लीजिए, तैयार है सूत फेनी का मीठा। आप इसे बनाएं, खिलाएं और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर से जरूर करें। धन्यवाद।